بسم الله الرحمن الرحيم. So I welcome you all in the part 2 of lecture 1 of our online sessions. So ہمارا unit number 1 کا lesson number 2 ہے جناز ویژن آف پاکستان. محمد علی جناح کے بارے میں یہ چیپٹر ہے. اس کا ٹائٹل ہے جناز ویژن آف پاکستان. جیسا کہ ہمیں پتہ ہے محمد علی جناح از کامنلی نون ایز قائد اعظم. ہی واز گیون دا ٹائٹل آف قائد اعظم میننگ اے گریٹ لیڈر بائی دا مسلمز آف دا یونائٹیڈ انڈیا اور دا مسلمز آف دا سب کانٹیننٹ انڈو پاک وی کین سے. سو جناز ویژن آف پاکستان اینڈ دس چیپٹر کنسسٹ آف اے فیمس پریزیڈینشیل ایڈریس ٹو دا کنسٹیچوئنٹ اسمبلی آف پاکستان which was delivered by Muhammad Ali Jinnah on 11th of August. So we start this chapter from the very important concepts. Important concepts jo is chapter mein hain, jo points hain, jo hume yaad rakhne hain as far as our exam is concerned. To jaisa ki maine pichli video mein bhi aapko bataya tha ki jo series hain hamare paas ye as a crash program hai, as a crash ویڈیوز ہیں جو آپ کے پورے پروگرام کو کہہ لو کہ ایک طرح سے سمرائز کرتی ہیں. تو اگر آپ لوگوں نے یہ ساری ویڈیوز دیکھی ہیں یا یہ ساری ویڈیوز کو آپ فالو کر رہے ہو تو یہ آپ کی ایک طرح سے ایگزامس کے لیے ریویژن ہوگی. سو اٹس ویری گڈ دیٹ یو ہیو آلریڈی ریڈ دا انٹائر چیپٹر بیفور کمنگ ٹو دا ویڈیو. اگر آپ نے چیپٹر نہیں پڑھا تو پلیز اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد چیپٹر کو ضرور پڑھیں. سو وی اسٹارٹ ود دا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ آف دس چیپٹر which is Jinnah's vision of Pakistan یا جناح کا تصور پاکستان کیا تھا. تو سب سے پہلے ہم اس کا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں. ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کیا ہے کہ تاریخی پس منظر کیا ہے. جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ 1947 14th of August کو پاکستان مارز وجود میں آیا. اس سے پہلے پاکستان نہیں تھا. یونائٹیڈ انڈیا میں ہندو اور مسلم ساتھ ساتھ یونائٹیڈ انڈیا میں رہ رہے تھے اور بڑے سالوں سے رہ رہے تھے ایک یونٹی کے ساتھ. لیکن کیا وہ یونٹی تھی یا نہیں, تو اس کو دیکھنے کے لیے کہ اس کو ایک کوئسچن مارک بنا کے اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے پاس مختلف پولیٹیکل پارٹیز تھی, جس میں سب سے پہلے تو انڈین نیشنل کانگریس ہے جو ہمیں یاد ہونی چاہیے, جس کے بارے میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ جو آپ پاک اسٹڈیز میں بھی پڑھتے ہو, جو پاکستان اسٹڈیز میں آپ یا ہسٹری آپ لوگ اب تک ہسٹری آف پاکستان جب پڑھتے رہے ہو تو آپ نے پڑھا ہوگا کہ انڈین نیشنل کانگریس تھی, یہاں پہ میجورٹی جو تھی وہ ہندوز کی تھی. ٹھیک ہے, اور وہ ریپرزینٹیو تھے آل انڈین, مطلب کہ آل انڈینس کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. اس میں مسلمز بھی تھے, اس میں ہندوز بھی تھے. ٹھیک ہے, دوسری طرف ہمارے پاس دوسری پارٹی آئی جو تھی مسلم لیگ. ٹھیک ہے, اب مسلم لیگ جو تھی انڈیا کی پولیٹیکل پارٹی جس کو لیڈ کر رہے تھے قائد اعظم محمد علی جناح بعد میں, پہلے ہی واز in Indian National Congress, then he left that Congress when he realized that it was not Indian National Congress, rather it was Hindu National Congress. He realized that by staying in that party, he could not fight for the Muslims of the subcontinent. So he left that political party, that is Indian National Congress, and he joined Muslim League, and he became the for founder and he became the ruler leader and ruler of that party. So that political body which is Indian Muslim League or Muslim League became a way, or that party created a path for Muhammad Ali Jinnah to fight for the freedom of the Muslims of subcontinent. To unhi ki kaavishain thi, unhi ki koshishain thi, جس کا رزلٹ جو ہے ہمیں پاکستان کی صورت میں ملتا ہے. اس ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کے بعد ہم جب اس سپیچ کو دیکھتے ہیں جو 11th of August کو محمد علی جناح ڈیلیور کر رہے ہیں, اور ان کا جو آڈینس ہے سامنے وہ کون ہے, وہ اس وقت کے پاکستان کے پولیٹیشینز ہیں, پاکستان کے بیوروکریٹس ہیں, اور وہ فرسٹ کنسٹیچوئنٹ اسمبلی آف پاکستان کو ایڈریس کر رہے ہیں. کنسٹیچوئنٹ اسمبلی کا کیا مطلب ہے؟ آئین ساز اسمبلی. ایسی اسمبلی جس کے اندر آئین سازی ہوتی ہے, جس کے اندر آئین بنایا جاتا ہے. آئین کا مطلب قانون بنایا جاتا ہے.
ठीक है, आपके मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाता है, तो एक असेंबली है जिसको हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहते हैं। तो पाकिस्तान की पहली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बतौर सदर के तौर पे एक सदारती स्पीच, सदारती तकरीर कर रहे हैं, सदारती खुतबा आप कह लो, वो कौन कर रहे हैं? मोहम्मद अली जिन्ना। और उस स्पीच के इस पूरे चैप्टर में असल में बात क्या की जा रही है, एक तो मतलब कि हम आगे पढ़ते हैं कि कौन से पॉइंट्स हैं जिसमें, जिसको हमने समराइज किया पूरे चैप्टर को, मोहम्मद अली जिन्ना की पूरी स्पीच को हमने कुछ पॉइंट्स में समराइज किया है जिसकी डिटेल अगली स्लाइड्स में आप देखोगे। तो मोहम्मद अली जिनाज प्रेसिडेंशियल एड्रेस टू द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान, आपको मैंने बता दिया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान का क्या मतलब है, आइन साज असेंबली पाकिस्तान की, और ये कब डिलीवर की गई, 11 अगस्त को। अच्छा, इंडियन मुस्लिम नेशनलिज्म की बात की गई है, इंडियन मुस्लिम नेशनलिज्म, तो मुसलमान जो बरे सगीर पाक और हिंद में रहते थे उस वक्त यूनाइटेड इंडिया में, उनके अंदर एक कौमियत का जज्बा वो हमें मिलता है इस स्पीच में, कि वहाँ पे जो मुसलमान जो हिंदुस्तान में रहते थे उन, वो बतौर एक कौम के इससे पहले नहीं जाने जाते थे, नहीं समझे जाते थे, बतौर एक कौम के उनकी हैसियत बरे सगीर पाक और हिंद में कोई भी नहीं थी। मतलब कि उस वक्त जो यूनाइटेड इंडिया था जिसको हम बरे सगीर कह रहे हैं बार बार, द सब कॉन्टिनेंट, मुस्लिम्स वर नॉट रिप्रेजेंटेड एज एज वन नेशन, रादर दे वर नोन एज इंडियंस, वो इंडियंस हैं, वो हिंदूज भी हो सकते हैं, मुस्लिम भी हो सकते हैं। तो उसी के तनाजुर में मोहम्मद अली जिना कॉमनली नोन एज कायद आजम फॉर पाकिस्तानीज, कायद आजम ही प्रेजेंटेड हिज थीरी विच इज़ नोन एज टू नेशन थीरी। टू नेशन थीरी क्या है कि हिंदू जो है वो एक अलग कौम है, मुस्लिम जो है वो अलग कौम है, हमारे त्यौहार अलग, हमारी तहजीब अलग, ठीक है, इस तरीके से हमारा अंदाज अलग, तो हम साथ नहीं रह सकते। कायद आजम मेड द मुस्लिम्स टू रियलाइज दिस थिंग दैट इफ दे वुड स्टे टुगेदर विद द हिंदूज इन द इंडिया, इन द यूनाइटेड इंडिया, दे विल रिमेन कॉलोनाइज्ड डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट ब्रिटिश लीव दैट कंट्री, दे वुड स्टिल बी कॉलोनाइज्ड अंडर द हिंदू रूल। मतलब कि अगर गोरे या ब्रिटिश वहां से चले भी जाएं, तब भी मुस्लिम कौम जो है वो महकूम बन के रहेगी हिंदुस्तान में, ठीक है। अच्छा, तो इंडियन मुस्लिम नेशनलिज्म एक हमें मिलता है, इंडियन मुस्लिम नेशनलिज्म के बाद हमारे पास अगला पॉइंट है अ वे टू फ्रीडम ऑफ द मुस्लिम्स, कि दिस स्पीच शोज दैट ओनली पाकिस्तान, फॉर्मिंग पाकिस्तान और एस्टेब्लिशिंग अ पाकिस्तानी स्टेट, एन इंडिपेंडेंट सॉवरन स्टेट, एक खुद मुख्तार रियासत अलग से मुसलमानों के लिए बनाई जाएगी, तभी मुसलमानों को आज़ादी मिलेगी। आज़ादी किस चीज़ की मिलेगी? आज़ादी एक अलग वतन की मिलेगी, आज़ादी उनको अपने पॉलिटिकल राइट्स के लिए लड़ना नहीं पड़ेगा, उनको अपने सोशल राइट्स, सिविल राइट्स के लिए किसी से बात नहीं करनी पड़ेगी, बल्कि उनकी उनके अपने रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे, उनके अपने इलेक्शन होंगे, और ठीक है, उनको किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इट वॉज अ वे टू फ्रीडम ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट दैट वॉज एट दैट टाइम नोन एज यूनाइटेड इंडिया। अच्छा, उसके बाद कायद की जो स्पीच है इस चैप्टर में, उसने किस किस पॉइंट को कवर किया, मतलब कि पूरी स्पीच को हमने समराइज किया, उसमें सबसे पहले वो बात करते हैं इंक्लूसिव एंड इम्पार्शियल गवर्नमेंट की। याद रहे कि यहाँ पर मुखातिब कौन है, द मेंबर्स ऑफ द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान, मतलब कि आपके सामने ब्यूरोक्रेट्स मौजूद हैं, आपके सामने पॉलिटिशियंस मौजूद हैं, आपके सामने मुल्क की भागदौड़ संभालने वाले आपके फ्यूचर लीडर्स मौजूद हैं, और ये स्पीच बज़ाहिर उन लोगों के लिए नहीं, बल्कि एक तारीखी खुतबा जो है जिसको हम आज मोर देन 70 ईयर्स वी आर स्टिल रीडिंग इट एज एन इंस्पिरेशन, एज अ लेसन एंड एज अ मोटिवेशन फॉर ऑल ऑफ अस। तो इसमें सबसे पहले क्या बात की जा रही है, इंक्लूसिव एंड इम्पार्शियल गवर्नमेंट, के खुद मुख्तार ऐसी रियासत बनाई जाए, ऐसी हुकूमत बनाई जाए जिस पे कोई एक्सटर्नल फोर्सेस ना हो, एक्सटर्नल प्रेशर ना हो, वो हर एरे गहरे की बात नहीं सुनेगी, बल्कि वो खुद मुख्तारा अंदाज से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देगी। और उसमें अवलीन फरीजा क्या है कि अपनी आवाम की फलाह, अपनी आवाम का दिफा, अपनी आवाम की जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं, पहले तो उनको अवलीन तरजे पे रखा जाए। उसके बाद दूसरा उनका जो फरीज़ा है वो ये है कि अपनी जो आवाम है उसके साथ क्या किया जाए, ताउन किया जाए, उनको एतमाद दिलाया जाए कि हुकूमत उनके साथ है, उसके साथ उनके लाइफस्टाइल को इम्प्रूव किया जाए हर फील्ड में, साइंस में, टेक्नोलॉजी में, तालीम में, हेल्थ में, हर जगह उनके लिए काम किया जाए,
और उसमें वो किसी और पे डिपेंडेंट ना हो, बल्कि जो आइनसाज़ी असम्बली है उसके अंदर बैठ के सारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, आपके मुल्क की ब्यूरोक्रेसी है, आपके मुल्क की जो सियासतदान हैं, वो सारे उसमें मिल बैठ के तर जोड़ के मशवरा करें और सब एक चीज़ पर इत्तेफाक करें। और उनका मकसद क्या होना चाहिए वलीम, कि हमने अपनी आवाम के लिए काम करना है, अपनी आवाम की वेलफेयर के लिए काम करना है, उनकी लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के लिए काम करना है और उनका दिफा करना है, उनकी सलामती के लिए हमने इकदाम उठाने। उसके बाद सेकंड पॉइंट है आपके पास रिलीजियस फ्रीडम। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप तारीखी पस मंजर को देखो तो हिंदू एंड मुस्लिम्स हाउ दे वर लिविंग इन इंडिया, ठीक है, कि इसमें कोई शक नहीं है कि एक लंबी तवील तारीख है मुसलमानों की हिंदुस्तान में। जैसे आप मुगल पीरियड देखते हो या आप सलातीन का दौर देखते हो जिसमें मुसलमानों ने हुक्मरानी की, ठीक है, लेकिन डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट मुस्लिम्स वर इन माइनॉरिटी इन इंडिया, लेकिन सेकेंड लार्जेस्ट माइनॉरिटी, स्टिल दे वर नॉट गिवन इक्वल राइट्स। बिकॉज वाई? बिकॉज ऑफ द टू नेशन थ्योरी, बिकॉज ऑफ टू डिफरेंट नेशंस। बिकॉज बिफोर दैट, बिफोर मोहम्मद अली जिना से पहले किसी ने आज तक मुसलमानों को ये बताया ही नहीं था कि एक कौम मुस्लिम एक कौम है। मुसलमानों को एज ए नेशनलिज्म उनके अंदर उजागर करने वाले जो पहले बंदे हैं एज ए पोलिटिकल लीडर, वो मोहम्मद अली जिना है। और उनको इस चीज़ पर राजी करने के लिए, इस चीज़ पर इंस्पायर करने वाले, इस चीज़ पर इंकरेज करने वाले हमारे शायर मशरिक अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल हैं, ठीक है, जो कहते हैं कि क्या कहते हैं, एक है मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए। मतलब कि देखो मुस्लिम उम्मा की बात करते हैं, वो मुस्लिम कौम की बात करते हैं। तो मुस्लिम्स एज अ नेशन पहले इसका तस्वीर नहीं किया जाता था, ठीक है। तो रिलीजियस फ्रीडम में सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि पहले स्टेट क्या थी इंडिया में, मुस्लिम और हिंदूज की क्या स्टेट थी। लेकिन फिर कायदे आजम यहाँ पर मुखातिब करके क्या कह रहे हैं कि पाकिस्तान में माइनॉरिटीज या मेजॉरिटी, मुस्लिम या नॉन मुस्लिम, के राइट्स क्या होंगे, उनको फ्रीडम होगी। सबसे पहले ये कोई छोटी बात नहीं होती, इट इज अ ब्लेसिंग दैट यू लिव इन अ कंट्री वेयर यू आर हैविंग द ब्लेसिंग टू प्रैक्टिस योर रिलीजन। वी कैन सी दिस इन द हिस्ट्री, वी कैन सी दिस इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड। क्या आप देख सकते हो कि एक जगह अगर क्रिश्चियन है, ठीक है, आप देखो जेरूशलम में व्हेन द क्रूसेडर्स केम, ठीक है, दे डिड नॉट टॉलरेट एनी मुस्लिम्स ओवर देयर, दे बुचर्ड द मुस्लिम्स, दे बुचर्ड द पीपल लिविंग ओवर देयर, ठीक है। लेकिन अगर आप देखते हो कि इंडिया में आज हमारे कश्मीर में क्या हो रहा है, आज हमारे हिंदुस्तान में हमारे मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, पोस्ट 9/11 आप देखते हो, 9/11 का जो इंसिडेंट हुआ था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का, उसके बाद एक जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू जो जा रहा है, आप जो इमेज मुस्लिम्स की बनी हुई है कि दे आर टेररिस्ट और ये दहशतगर्द हैं और ये जो भी इस तरह के जो टैबूज यूज हो रहे हैं, तो अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती की बात ये है कि मुस्लिम्स का जो इमेज पोर्ट्रे किया जा रहा है या हो रहा है वो नहायत ही मनफी है, नहायत ही नेगेटिव है। सो रिलीजियस फ्रीडम इन अ कंट्री इज अ ब्लेसिंग फ्रॉम गॉड, ठीक है। तो कायदे आजम ने कहा कि पाकिस्तान में रहने वाले मुस्लिम और नॉन मुस्लिम सबको रिलीजियस फ्रीडम मिलेगी। इस 11 अगस्त के स्पीच में कायदे आजम का अपना फरमान है कि हिंदू इज फ्री टू विजिट हिज टेम्पल, क्रिश्चियन इज फ्री टू विजिट हिज चर्च, सिख इज फ्री टू विजिट हिज गुरुद्वारा। किसी को रोका नहीं जाएगा, बल्कि उनको रियासत प्रोटेक्ट करेगी, स्टेट जो है, गवर्नमेंट हुकूमत जो है वो प्रोटेक्ट करेगी, उनके रिलीजियस राइट्स का ख्याल रखा जाएगा, उनके जो त्यौहार होते हैं उस पर उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी, उनको आज़ादी है। किसी को फोर्स्ड हम ये नहीं कर सकते कि मुस्लिम, कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने फरमाया ला इकराह फिद्दीन के इस्लाम में जबर नहीं है। हम किसी को इंस्पायर करके अगर वो इस्लाम की तरफ आता है तो हम उसको इंकरेज करते हैं, ठीक है, हम किसी को ज़बरदस्ती अपनी दीन की दावत नहीं दे सकते या उसको फोर्सफुली हम कन्वर्ट नहीं करा सकते। तो ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट है। हम देखते हैं हमारे मुल्क में आज जितना सेक्टेरियनिज्म फैला हुआ है और जितनी ये कत्लो गारत हो रही है फिरके के नाम पे और ये एक्सट्रीमिज्म के नाम पे और ये इंतहा पसंदी के नाम पे, ये बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो कायदे आज़म का अगर सिर्फ ये फरमान हम सामने रख लें कि ये मुल्क ऑल दो इट वॉज क्रिएटेड ऑन द बेसिस ऑफ कलिमा दैट ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, स्टिल डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट इट इज़ एन इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इट प्रोवाइड्स द राइट्स टू नॉन मुस्लिम्स। Why? Because Islam is a very beautiful religion in which Islam provides rights to the minorities as well. उसके बाद है rule of law. Rule of law, again, कि आपके मुल्क का जो law and order होता है,
आपके मुल्क के जो इदारे होते हैं, जैसे आपका पुलिस का इदारा है, आपकी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, आपकी आर्म फोर्सेज हैं, उन सब के लिए, इसके अलावा आपकी ब्यूरोक्रेसी है, आपके पॉलिटिशियंस हैं, ये इन सारों के लिए बिफोर द लॉ, कानून के सामने ये सब बराबर होने चाहिए। ठीक है, इक्वालिटी फॉर ऑल भी इसी आप पैराहे में इसको देख सकते हो कि कोई अमीर नहीं है, कोई गरीब नहीं है, कानून के सामने सब बराबर हैं। ये नहीं है कि अमीर जो है वो अमीर बेल करवा के छूट जाता है, लेकिन गरीब जो है बेचारे पैसा ना होने की सूरत में उसको सजा मिल जाती है। तो जिसकी जितनी सजा है उसको उतनी सजा होनी चाहिए, ठीक है, और कानून की नजर में सब के साथ बराबर है। सो ऑल आर इक्वल बिफोर द लॉ। देन जिना एडवोकेट्स द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन हिज स्पीच, कि मोहम्मद अली जिना ने पाकिस्तान का जो नज़रिया है, तसव्वुर पाकिस्तान जो है, या नज़रिया पाकिस्तान जिसको हम कहते हैं, उसको पेश किया कि पाकिस्तान मर्ज वजूद में क्यों आया। पाकिस्तान वजूद में इसलिए आया ताकि मुसलमानों की एक ऐसी रियासत हो, एक ऐसी ताकतवर रियासत हो जो मुस्लिम उम्मा को लीड कर सके, जो मुस्लिम उम्मा को, मुस्लिम उम्मत को रिप्रेजेंट कर सके, ठीक है, जहाँ पर एक खुद मुख्तार रियासत हो, जहाँ पर मुसलमानों को दुश्वारियाँ ना हो, जहाँ पर मुसलमानों के लिए परेशानियां ना हो, ठीक है, तो मुसलमानों के हकूक के लिए उनको किसी के सामने झुकना ना पड़े, अपने हकूक तलब ना करने पड़े नॉन मुस्लिम से या हिंदू से या ब्रिटिश से, ठीक है। तो जिना ने इस स्पीच के अंदर ही एडवोकेट्स, उन्होंने दलाइल दिए और तस्वीर पाकिस्तान बड़ा खुला और वाज तौर पर पेश किया। उसके बाद आपके पास आ जाता है फंक्शन ऑफ कंस्टिट्यूएंट असेंबली, कि ये असेंबली साज, असेंबली जो है इसका फंक्शन क्या होना चाहिए, इसका मकसद क्या है, क्यों हम यहाँ पर एक जगह जमा है। और मोहम्मद अली जिना कह रहे हैं कि हम यहाँ पर क्यों मौजूद हैं। तो मोहम्मद अली जिना की जो कोटेशन है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि उन्होंने कहा है कि आइन साज असेंबली को दो बुनियादी काम सरंजाम दिए हैं। वो कौन से दो बुनियादी काम है, कौन से दो फंक्शन है? पहला है फर्स्ट टू फ्रेम द कंस्टिट्यूएंट ऑफ पाकिस्तान। पहला एक बहुत मुश्किल और जिम्मेदारी का काम है, वो क्या काम है? पाकिस्तान की आइन साजी का काम। क्योंकि जिस मुल्क में आइन नहीं होगा, उस मुल्क में कानून नहीं होगा, उस मुल्क में उस कानून के तहत लोग नहीं चलेंगे। तो सबसे पहले जब आप कोई एक इदारा बनाते हैं तब भी आप उसके अंदर रूल सेट करते हैं। इसी तरीके से जब आप एक मुल्क बना रहे हैं तो सबसे पहले उस मुल्क को चलाने के लिए, उसकी पॉलिसी बनाने के लिए आपको एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है, जो इस आइन साज असम्बली, इस कंस्टिट्यूएंट असम्बली की सूरत में हमारे पास मौजूद है। अब इस मुल्क के अंदर हमने यहाँ पर बैठ के, हमने सब मशवरा वगैरह करके, आपस में मशवरा करके, एक तमीज़ से, एक तहजीब से, एक प्यार मोहब्बत के साथ, एक दूसरे की राय का एहतराम करते हुए हमने एक आइन को बनाना है, जो एक नहायत ही मुश्किल काम है। अच्छा, उसके बाद ये मुश्किल काम किस लिहाज से है कि आप देखते हो कि जब पाकिस्तान बना 1947 में, तो माइग्रेशन और पार्टीशन ऑफ सब कॉन्टिनेंट, ये एक बहुत बड़ी, जितना एक लोगों के लिए तकलीफ दे था अपने वतन को छोड़ना, ठीक है, अपनी ज़मीन को छोड़ना, अपनी मिट्टी को छोड़ना, अपने माल को छोड़ना, ठीक है, कुछ लोगों ने अपने अजीज़ों को खोया इसमें, मतलब कि इट बिकेम अ वॉर कि दोनों जानिब से हम देखते हैं कि काफ़ी जाने गई, ठीक है, तो इट बिकेम अ ट्रेजिडी फॉर बोथ, फॉर द इंडियंस एज वेल एज पाकिस्तानीज, ठीक है। तो उसके बाद जब पार्टीशन हुई और लोग, पीपल स्टार्टेड माइग्रेटिंग फ्रॉम देयर टू हेयर एंड फ्रॉम हेयर टू देयर, तो देयर वर so much disturbance and it was economic breakdown for Pakistan. Yet Muhammad Ali Jinnah जैसे जो हमारे पास लीडर थे, कायद आजम मोहम्मद अली जिना जैसे, उनके होते हुए हमने देखा कि उन्होंने इस मुल्क को एक साल में इकोनॉमिकली सेट किया, सारे सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाए, स्टेट बैंक बन गया, और ठीक है, आपकी आर्म फोर्सेज जो हैं वो रेडी हो गई, प्रिपेयर हो गई, आपके डिफेंस के इदारे और आपकी ब्यूरोक्रेसी स्टार्ट हो गई। अब ये सारी चीज़ें जब हम देखते हैं, इट शोज द लीडरशिप क्वालिटीज, इट शोज द ब्राइट विजन, इट शोज द क्लियर विजन ऑफ मोहम्मद अली जिना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम देखते हैं कि दूसरा फंक्शन क्या बताया मोहम्मद अली जिना ने। सेकेंड फंक्शन इज टू बी द सॉवरन बॉडी ऑफ फेडरल लेजिस्लेचर इन द कंट्री। अच्छा, फेडरल लेजिस्लेचर इन द कंट्री क्या है? एक खुद मुख्तार और मुकम्मल वफाकी आइन साज इदारा, के ये कहते हैं कि खुद मुख्तार वफाकी आइन साज इदारे की सूरत में ये सामने आए, मतलब ये जो हमारी असम्बली है ये खुद मुख्तार हो, मतलब कि वही बात है कि सॉवरन हो, ठीक है, उस पर दबाव, किसी का दबाव ना हो, उस पर किसी का प्रेशर ना हो, ये इदारा जो है ये खुद ब खुद काम करे, ठीक है, इसमें मशवरा हो, इसमें सारों की राय का एहतराम किया जाए,
और मकसद क्या होना चाहिए, लोगों की फलाह, लोगों के लिए काम किया जाए। तो ये चैप्टर का सारे का कह लो है एक मुख्तसर सा खुलासा है, इसको आपने जहन में रखना है। और उसके बाद जैसा कि मैंने पिछली लास्ट वीडियोस में भी कहा था आपको कि अब आपने जब इस सारे पॉइंट्स को देख लिया तो यू हैव टू प्रिपेयर इट फॉर द एग्जाम। तो सबसे पहले तो शर्त यह है कि आपने इस चैप्टर को थॉरली पढ़ा हो। जब आपने इस चैप्टर को थॉरली पढ़ा होगा, आपने वर्ड बाय वर्ड इसकी रीडिंग की होगी, देन यू आर एबल टू अंडरलाइन द डिफिकल्ट वर्ड्स एंड फाइंड देयर मीनिंग्स, एंड देन यू हैव टू राइट देम डाउन ताकि सारे मुश्किल अल्फाज के मीनिंग्स आपके पास आ जाएं। उसके बाद आपने उस सारे चैप्टर को समराइज करना है, जैसे मैंने पिछली स्लाइड में समराइज किया हुआ है। इस तरीके से आपने सारे चैप्टर को समराइज करके किताब में ही लिख लेना पेज के ऊपर। देन यू हैव टू सॉल्व द एक्सरसाइज क्वेश्चंस, और आपको पता है कि एक्सरसाइज कितनी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में। सबसे पहला सवाल ही आपका जो है सेक्शन बी से, वो एक्सरसाइज क्वेश्चन में से आता है। देन द आंसर मस्ट नॉट एक्सीड द वर्ड लिमिट। इस चीज़ का बच्चे आपने बहुत ख्याल करना है कि आपने वर्ड लिमिट को एक्सीड नहीं करना। उसके बाद क्या है कि आपके आंसर जो हैं वो उसी टेंस में होने चाहिए जिस टेंस में आपका क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद है आपके कि यू हैव टू अवॉइड द ग्रामेटिकल एंड स्पेलिंग एरर्स इन योर आंसर्स। ठीक है, आपने ग्रामर की गलतियां नहीं करनी, आपने स्पेलिंग एरर्स नहीं करने। ठीक है, अच्छा अब अगर हम इसके क्वेश्चन आंसर्स को देख लें थोड़ा सा, तो आप देखते हो कि इस चैप्टर में क्वेश्चन आंसर्स को अगर आप देखें तो आपका क्वेश्चन नंबर 1 जो है कि व्हेन एंड वेयर डिड मोहम्मद अली जिन्ना डिलीवर दिस स्पीच। ठीक है, कि इन्होंने 11th ऑफ अगस्त को स्पीच डिलीवर की, कहाँ पे डिलीवर की, ये आपने सवाल में जो पूछा गया वो बताना है। व्हाट टू फंक्शंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिड मोहम्मद अली जिन्ना रेफर टू इन द बिगिनिंग ऑफ स्पीच। कि इन्होंने इस स्पीच में बता दिया कि कौन से दो फंक्शन है, उसमें एक फेडरल लेजिस्लेचर ऑफ पाकिस्तान एक सॉवरन इदारा के तौर पर काम करे, और दूसरा है इसका पहला फंक्शन क्या था कि टू फॉर्म अ सॉरी टू फॉर्म अ कॉन्स्टिट्यूशन फॉर द कंट्री। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं कि फर्स्ट फंक्शन क्या बताया, सेकंड फंक्शन क्या बताया, विच लेगेसी डज मोहम्मद अली जिन्ना रेफर टू इन हिज स्पीच। कि मोहम्मद अली जिन्ना ने दो चीजें बताई कि इससे पहले बड़े बड़े मुल्कों में हर हर कौम में ये चीजें होती हैं जिसको हम क्या कहते हैं, नेपोटिज्म एंड जॉबरी। ये आपकी किताब में ये वर्ड यूज हुए हैं, नेपोटिज्म एंड जॉबरी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, मतलब कि ये एक बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जा सकता है। केपी के बोर्ड में ये बुक यूज हो रही थी तो वहां पे ये सवाल आ रहे थे कि काइंड ऑफ जॉब जॉबरी एंड नेपोटिज्म। अगर आप अपने पेज नंबर 22 पे जाओ किताब के, तो उसमें ये सेकंड लास्ट पैराग्राफ है जिसमें इस चीज का जिक्र किया गया है। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि लेगेसी कि क्या रिवायत मैं कायम करना चाहता हूँ अपने मुल्क में। ठीक है, वो क्या है कि यहाँ पर ये दो चीजें नहीं होनी चाहिए, रिश्वतखोरी और बदउनवानी या बददियानती जिसे हम कहते हैं जॉबरी एंड नेपोटिज्म। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब कुछ देखो क्वेश्चन है जिनमें की पॉइंट्स मांगे गए, जिस क्वेश्चन में जो चीज मांगी गई है आपने वही आंसर करना। ठीक है, तो इसी तरीके से आगे अगर आप देखते हो कि आपके पास क्वेश्चन आता है कि व्हाट आर द कायद व्यू अबाउट द डिवीजन ऑफ इंडिया, कि कायद आजम ने क्या कहा डिवीजन ऑफ इंडिया, कि इट वॉज अ डिफिकल्ट थिंग, इट वॉज अ डिफिकल्ट थिंग, कि बंगाल जो है वो बंगाल की तकसीम कितनी बेतरतीबी से की गई। ठीक है, मतलब कि अगर आप देखो बंगाल तकसीम हुआ इंडिया के पास पाकिस्तान के पास, पंजाब तकसीम हुआ इंडिया के बाद पाकिस्तान के पास, तो ये बेतरतीब जो डिवीजन थी, एक इलॉजिकल सी डिवीजन जो थी, उस पे मोहम्मद अली जिन्ना ने सबर किया क्योंकि पाकिस्तान उस वक्त इस हद तक मुश्किलात का शिकार था कि कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने वहाँ पे पेशेंस शो किया, वहाँ पर पीसफुल जेस्चर दिया। इट शोज दैट हाउ मच ग्रेट लीडर ही वॉज। ठीक है, उसके बाद जो है व्हाट डज ही से अबाउट द माइनॉरिटीज, उसकी हमने बात कर ली। उसके बाद व्हाट काइंड ऑफ फ्रीडम डज मोहम्मद अली जिन्ना इनविजन फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान इन जनरल, ये किस तरह की फ्रीडम की बात कर रहे हैं मोहम्मद अली जिन्ना। ठीक है, तो इसको आपने देखना है कि कायदे आजम क्या कहते हैं इसको, कि फर्स्ट सेकंड एंड लास्ट अ सिटीजन ऑफ द स्टेट विद इक्वल राइट्स, सारे के सारे जो है उनके राइट्स बराबर होंगे, मतलब कि उनके सोशल राइट्स बराबर होंगे, उनकी आइडेंटिटीज बराबर होंगी, वो सब पाकिस्तान के बैनर के नीचे, पाकिस्तान के फ्लैग के नीचे, जिस तरह वो शायर ने बड़ी खूबसूरती से कहा है कि इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम अपने इस लेक्चर का इख्तिताम करते हैं। आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अपने अपने स्टडी के लिए इन चैप्टर्स को आप पढ़ते रहो, और हम कीप वॉचिंग द नेक्स्ट लेक्चर इन द सीरीज। थैंक यू सो मच।